पेस्ट्री। हैप्पी न्यू ईयर का पेस्ट्री दोस्तों। हैप्पी न्यू ईयर। ये हम लोग का पेस्ट्री, इस पे हम सोच रहे हैं कि हम इसमें हट नहीं डालेंगे तो वहाँ से। जैम्स। ये जैम्स का नया पैकेट। ये देखिए जैम्स का नया पैकेट अनबॉक्सिंग। इसकी अनबॉक्सिंग हो चुकी है दोस्तों। और यहाँ पे पीछे एक ये दो और ये तीन। ये होगा बेबो के नाम, Thank you. अनजान के नाम, सॉरी अनजान। सपोर्टर सपोर्टर को देखेंगे रुको। रुकिए दोस्तों। अच्छा दोस्तों अभी प्लेट में क्या बकवास ब्लॉग बना रहा है बैठ के? अरे सपोर्टर ओ नहीं फेंक देता हूँ दोस्तों। बोलो। सपोर्टर इसमें खाएगा, हम दोनों इसमें खाएंगे। चलो हाँ देखिए दोस्तों, ये निकाला एक केक। आव्या को कौन सा चाहिए? आव्या सब एक ही आ गया। बॉन फायर देखो ये जल दे रहा दो, है। रुको, रुको। बॉन फायर में सारा केक पिघल जाएगा। हाँ ऐसे करने से निकल जाता। आज की चॉकलेट नहीं है। छोड़ो, ले लो, ले लो। ले लो कुछ नहीं होगा। मेरा भी वैसा ही है। बोलो अपने नहीं तो हाथ में खा लो। नहीं आगे हम नहीं पकड़ पाएगी। सब्सक्राइबर के लिए बोलो। तो वीडियो सब्सक्राइब आप भी खाएंगे, लीजिए खाइए फोकस में। ये बहुत न्यू ब्लॉग बनाता है ये। अरे देखिए देखिए, ये रहा हमारा जैम्स। तुम भी हाथ से खाओगे ना? तो कुछ तो दे दो। आव्या के लिए पिंक कलर। लकड़ी थोड़ा उठाना पड़ेगा। आलू अंदर तो भी पिंक मिलाया है। आव्या क्या? कहाँ रखे जी? वो तो लाइट नो आव्या, खा लो हाथ से। मेरी बारी अपने दोस्तों। सब्सक्राइबर को दिखाओ। आव्या फ्रेंड्स को दिखाओ। बोला ले लीजिए, बोलो बोलो, ये लो फ्रेंड। ये लीजिए फ्रेंड्स, आप भी खाइए। आप भी चलो और सब्सक्राइब करना मत भूलना। हाँ नहीं भूलना। ये देखिए आत्मा खड़ा है। कैसे उठाए? आत्मा चार्ली। रात के अंधेरे में एक बुरी आत्मा हम लोगों का पेस्ट्री खाने आ रही है। ये देखिए दोस्तों, टेस्ट। यम्मी। चलो बाय बाय कर दो। बाय बाय।